फ्रिज के पास से स्मेल क्यों आती है, इसकी क्या वजह है, इसी वीडियो में आपको सारा इसका तरीक़ाकार मिल जाएगा और ये आप खुद अपने घर में मुकम्मल तौर पे इसको ठीक कर सकते हैं। फ्रिज के पास से स्मेल आना एक कॉमन मसला है जो कि बहुत सारे दोस्त कॉल और मैसेज पर पूछ रहे थे। ये ट्रे आप देख रहे हैं कंप्रेसर के ऊपर पड़ा है, इसमें कितना गंदा पानी और ब्लड जमा है। फ्रिज के ऊपर वाले खाने में क्योंकि आजकल गोश्त काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोगों ने स्टॉक किया होता है और उसमें से ब्लड निकल के जब भी वो डीफ्रॉस्ट होता है तो वो इसी ट्रे में आ जाता है, जिसकी वजह से ये नीचे कंप्रेसर जो है वो गर्म होता है और वो गर्म होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा फिर स्मेल छोड़ देता है। तो कोई इतनी बड़ी वो रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल इस ट्रे को आपने बाहर निकालना है। बाहर निकाल के आपने इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। ये एक ड्रेन पाइप ऊपर वाले खाने का है और ये इसका जो दूसरा ड्रेन आपको नज़र आ रहा है ये इसका नीचे वाले खाने का होता है। तो जब भी इसमें से बर्फ़ पिघलती है और इन दोनों पाइप के ज़रिए नीचे इस ट्रे तक पानी आ जाता है, तो पानी आने के बाद क्योंकि कंप्रेसर जब वर्किंग में होता है, चलता है, तो वो हीट होता है। तो हीट होने की वजह से फिर वो स्मेल थोड़ी बहुत आती है, कभी कभार तो बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। तो इस ट्रे को आपने निकाल लेना है जैसे ये मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है। तो कुछ फ्रिज के मॉडल जो हैं उनमें इस तरह का लगा होता है, ये क्योंकि डोलस की फ्रिज है इन्वर्टर, उसमें इस तरह का ट्रे लगा है। बाकी जो ओल्ड मॉडल हैं या हायर दूसरी फ्रिजें हैं उनमें थोड़ी सी तरतीब इसमें से चेंज भी हो सकती है। तो ये इसमें 2 स्क्रू लगे थे, ये मैंने खोल लिए थे। खोल के इसका ट्रे जो है वो हमने बाहर निकाल के इसको अच्छे तरीके से साफ़ करके दोबारा लगा देना है। अगर हो सके तो इसका सारा स्टॉक आपने बाहर निकाल के इसके जो दोनों ड्रेन पाइप हैं इनमें पानी का प्रेशर जो होता है टूटी वाला पाइप लगा के एक बार उससे गुजार देना है, ताकि जो भी कचरा जाला वगैरह है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाए। और उसके बाद इसकी सफाई अच्छे से करने के बाद आपने इसको दोबारा लगा लेना है। ये छोटी सी वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आपने कमेंट करके मुझे लाजमी बताना है। ये बहुत गंदी स्मेल आती है, इधर से किचन में अक्सर फ्रिजें पड़ी होती हैं और बहुत सारी कंप्लेन इसकी आती हैं और बहुत सारे दोस्त कह रहे थे इसके ऊपर आपने वीडियो बनानी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुआ में याद रखिएगा। आपका अपना भाई